कोल्ड सर्दी, फीवर बुखार, कफ खांसी, ड्राई कफ सूखी खांसी, वेट कफ बलगम वाली खांसी, रनी नोज बहती नाक, ब्लॉक्ड नोज बंद नाक, सूर थ्रोट गले में दर्द या खराश, थ्रोट इन्फेक्शन गले का संक्रमण, चेस्ट कंजेशन छाती में जकड़न या बलगम, ड्राई स्किन रूखी त्वचा, क्रैक्ड स्किन फटी त्वचा, चैप्ड लिप्स फटे होठ, इचिंग खुजली, रैसेज दाने या चकत्ते, बॉडी पेन शरीर में दर्द, जॉइंट पेन जोड़ों का दर्द, मसल स्टिफनेस मांसपेशियों में अकड़न, लो इम्यूनिटी कमजोर रोग प्रतिरोधक क्षमता, स्वीरिंग ठंड से कांपना, कोल्ड एलर्जी ठंड से एलर्जी, ब्रीदिंग प्रॉब्लम सांस लेने में दिक्कत, अस्थमा ट्रिगर दमा का बढ़ना। थैंक यू।